ये गाइस पीसी बिल्ड हो गया है। ये पूरा का पूरा पीसी ज्यादा 1,50,000 तक का इंडिपेंडेंस डे कस्टमर ने ग्रैब किया हुआ था, तो उसको पूरा का पूरा पीसी पड़ा है 1,53,000 में इंक्लूडिंग जीएसटी। तो आपको भी ऐसे पीसी बिल्ड कराने हो या आपके पास कुछ बजट हो तो आप जरूर मेटावर्स इन्फो को मैसेज कीजिएगा या कॉल कीजिएगा या उनको स्पेसिफिकेशन भेजिए हमको, तो हम आपको रेट दे सके ताकि आप भी इंडिपेंडेंस डे ऑफर जल्द से जल्द ग्रैब कर सके। और अगर आपको नहीं लेना हो तो आप अपने दोस्तों को बताइए, जिसको लेना हो अपने फैमिली मेंबर्स को बताइए ताकि इंटरेस्टेड होंगे और हमारे से डीलिंग करेंगे। और मेटावर्स इन्फो की जल्द से जल्द ही वेबसाइट भी लॉन्च होने वाली है। थैंक यू।